जाने की तैयारी। जय श्री राम, जय हनुमान, जय भोलेनाथ। आज सोमवार है तो आज भोलेनाथ का दिन है। ओम नमः शिवाय। शिवलिंग पे जाओ सब लोग और वहाँ जल दे के आओ। ओम नमः शिवाय बोल लो 108 बार। भगवान भोलेनाथ आप सबकी मनोकामना पूरी करेगा। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। जय बाबा बर्फानी, भूखे को अन्न, प्यासे को पानी। ये देखो ये बात। सूर्य देवता आशीर्वाद देते हुए ओम सूर्याय नमः। डिमांड आ गई है वो फिर से। मोड़ आ गया यार। अभी डिमांड पूरी करते हैं। लो जी अब डिमांड पूरी होएगी। डिमांड पूरी करने में भाई लगती है मेहनत, एक्सपीरियंस, तजुर्बा।
परसों से नवरात्रे स्टार्ट हैं माता रानी के। जय माता दी। छोले पूरी हलवा